बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैमिली टीवी में देखती आँखों और सुनते कानों को डॉक्टर अहमद का सलाम पेश हो। हुकूमत जहाज़ बनाने वाले मेहनत कश इंजीनियर मोहम्मद फयाज़ को फौरी तौर पर फांसी दे दे। मोहम्मद फयाज़ कौन है और वो इससे पहले क्या कुछ करता था? मारूफ तज्ज़िया नगार जावेद चौधरी ने सनसनीखेज इंकशाफात किए हैं। मोहम्मद फयाज़ आरिफ वाला के गांव 32 SP ताबर में पैदा हुआ। वालदैन इंतहाई गरीब थे। वो मैट्रिक में था तो उसका वालिद फौत हो गया। ये अंडर मैट्रिक रह गया। ये पेट पालने के लिए दिन को पाप कान बेचने था और रात के वक्त चौकीदारी करता था। ये दरमियानी वक्फों में नींद के हचकोले भी ले लेता था। हम में से हर इंसान कुछ ना कुछ बनना चाहता है। आप सड़क पर चलने वाले किसी भी शख्स को रुक कर पूछ लिए, वो आपको पूरी तफसील के साथ अपनी ज़िंदगी के अज़ाइम बताएगा। लेकिन हम में सिर्फ 8% लोग अपने अज़ाइम में कामयाब होते हैं, जबकि बाकी 99.5% सदर बनते बनते ट्रक ड्राइवर बन जाते हैं या स्टील मिल लगाते लगाते कबाड़िए बन जाते हैं। मोहम्मद फयाज़ भी हम 99.5% लोगों में शामिल था। ये पायलट बनना चाहता था, लेकिन ज़िंदगी से पाप कान और चौकीदारी की तरफ ले गई। ये झाड़ फोंकने पर मजबूर हो गया। मगर ये हम जैसा होने के बावजूद हम जैसा नहीं था। ये दुनिया के इन 8% लोगों में शामिल था जो अपनी आई पर आ जाएं तो क्या से क्या कुछ कर गुजरते हैं। चनाचे इसने हर सूरत पायलट बनने का फैसला कर लिया। अब सवाल ये था कि मोहम्मद फयाज़ मैट्रिक फेल था, देहाती था, पाप कान बेचता था, चौकीदारी करता था और 4 बच्चों का गरीब बाप भी था। ये जिस दिन बाप पाप कान नहीं बेचता था, इस दिन इसके बच्चे भूखे सो जाते थे, जबकि पायलट बनने के लिए तालीम, पैसा और स्टेटस चाहिए था और मोहम्मद फयाज़ के पास इन तीनों चीज़ों में से कोई चीज़ भी मौजूद नहीं थी। लेकिन फिर भी मोहम्मद फयाज़ ने एक अजीब फ़ैसला किया। इसने अपना जहाज़ बनाने का फ़ैसला किया। आप ये फ़ैसला देखिए और फिर मोहम्मद फयाज़ को तरफ देखिए। ये इंजीनियर था, एरोनॉटिकल साइंस का माहर था और ना ही जहाज़ उड़ाने का फ़न जानता था। ये गुर्बत की चक्की में पिस रहा था, जहाँ 2 वक्त की रोटी भी जुए शीर के बराबर होती है। लेकिन आप इस शख्स का अज़म और हौसला देखिए। मोहम्मद फयाज़ ने जहाज़ बनाने के लिए थोड़े थोड़े पैसे जमा किए, अपनी 4 कनाल ज़मीन बेची, 200 अहबाब से कर्जा लिया। ये फैसलाबाद चला गया, कबार मार्केट से पुराना इंजन खरीदा, जनरेटर और 12 वोल्ट की बैटरी भी ली। जहाज़ के शिकस्ता पुर्जे, पुरानी गाड़ी के पुर्जा और पुरानी गाड़ियों की सीट और पेट्रोल के 2 कैन खरीदे। ये सामान अपने घर में ढेर कर लिया। मोहम्मद फयाज़ अब दिन को पाप कान बेचता था, रात को चौकीदारी करता था और दरमियान में जो वक्त बच जाता था इसमें जहाज़ बनाया करता था। ये 6 माह तक इस काम में जुटा रहा, यहाँ तक कि इसने 1 सीट का छोटा सा हवाई जहाज़ बना लिया। ये जहाज़ को खेतों में ले गया, पेट्रोल के 2 कैन पायलट की सीट के पीछे बांधे और जहाज़ स्टार्ट कर लिया। जहाज़ ना सिर्फ स्टार्ट हो गया बल्कि ये उड़ना भी शुरू हो गया। बहुत बड़ी कामयाबी थी जो इसे हासिल हो चुकी थी। ताहम जहाज़ में 1-2 छोटे छोटे नुक्स थे। मोहम्मद फयाज़ ने ये नुक्स दूर किए। इसे ये नुक्स दूर करने में मज़ीद 6 माह वक्त लगे। उसने NRCB बैंक आरिफ वाला से 50,000 रुपये कर्जा लिया। ताहम जहाज़ में 1-2 छोटे नुक्स थे। इसने 31 मार्च 2019 को आरिफ वाला के गांव 50 SP में जहाज़ उड़ाने का ऐलान कर दिया। लोग इसे ऐलान को मजाक समझने लगे। मोहम्मद फयाज़ ने पुरयकीन लहजे में इन्हें तमाशा देखने पर मजबूर कर दिया। मोहम्मद फयाज़ ने अपना जहाज़ स्टार्ट किया। 600 लोगों ने तालियां बजाना शुरू की। जहाज़ उड़ाने के लिए तैयार हुआ, लेकिन फिर अचानक पुलिस आ गई। फयाज़ का जहाज़ बनाना और जहाज़ उड़ाना बहुत बड़ा जुर्म था। चनाचे थाना रंगशाह की पुलिस ने मोहम्मद फयाज़ और इसके जहाज़ को इंजन, बैटरी, पेट्रोल के 2 कैन और सीट समेत हिरासत में ले लिया। पुलिस जहाज़ को ट्रैक्टर ट्राली में लादकर थाने ले गई। मुजरम के खिलाफ 285, 286 और 287 का पर्चा दर्ज कर दिया गया। ASI मोहम्मद अशरफ मुजरम मोहम्मद फयाज़ के खिलाफ मदई था। मुझे कल मदई मोहम्मद अशरफ का एक वीडियो बयान देखने का इत्तेफाक हुआ। मोहम्मद अशरफ ASI वीडियो में कह रहा था कि इसने बहुत बड़ी गलती की और ये गुनाहगार है। मैं ASI मोहम्मद अशरफ से इत्तेफाक करता हूँ। मोहम्मद फयाज़ वाकई गुनाहगार है, इसे फांसी दे दी जानी चाहिए। इसने हकीकतन बहुत बड़ी गलती की है। ये अपनी औकात देखे और फिर अपना जुर्म देखे। ज़ात का चौकीदार और जहाज़ बनाने का जुर्म, और ये जुर्म भी अगर बनाने तक महदूद होता तो शायद मोहम्मद फयाज़ सज़ा से बच जाता। लेकिन पाप कारण बेचने वाले इस अंडर मैट्रिक शख्स ने जहाज़ उड़ा भी लिया, हवा में करतब भी दिखाए और जहाज़ को छोटी सी सड़क पर उतार भी लिया। ये हम जैसे मुल्कों और माशरों में नाकाबिले तलाफ़ी जुर्म है। लिहाजा मेरी हुकूमत से दरख्वास्त है कि आप जहाज़ बना ले मोहम्मद फयाज़ को फौरी तौर पर फांसी दे दें और जहाज़ को ट्रैक्टर ट्राली में लाद कर थाने लाने वाले ASI मोहम्मद अशरफ को
प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस से नवाजे, क्योंकि हम जैसे आइडियल माशरों में जहाज़ बनाने वाले मुजरम होते हैं और जहाज़ को ट्रालियों में लाद कर लादने वाले ASI जीनियस। चनाचे हमें अपने मोहम्मद अशरफ ASI जैसे जीनियस की कदर करनी चाहिए। हुकूमत गौर करे ASI मोहम्मद अशरफ ने किस तरह अपनी जान खतरे में डाली, मोहम्मद फयाज को गिरफ्तार किया और इसे जहाज़ को ट्राली में लाद कर थाना रंगशा ले गया। बेचारा अकल और महारत के इस बेदरेग इस्तेमाल के बाद कितना थक गया होगा, लिहाजा ये इनाम और एवार्ड दोनों का हकदार है। हुकूमत को पसीना खुश्क होने से पहले ASI मोहम्मद अशरफ का हक ज़रूर देना चाहिए। हमारे माशरों में मोहम्मद फयाज मुजरम होते हैं, ये हमेशा मुजरम रहेंगे, क्योंकि ये गुर्बत, कम तालीम और समाजी पसमानदगी के बावजूद ख्वाब भी देखते हैं और ख्वाबों की ताबीर की भी कोशिश करते हैं। ये असद उमर के मुल्क में परफॉर्म भी करते हैं और यह वसाइल की कमी के बावजूद वो भी कार गुजरते हैं जो वसाइल से भरपूर मुल्कों और माशरों में भी मुमकिन नहीं होता। चनाचे ये मुजरम, ये गुनाहगार होते हैं और हमें इन गुनाहगार, इन मुजरमों को इबरतनाक निशानी बनाना चाहिए। हमें इन्हें करार वाक़ई सज़ा देनी चाहिए। हम दुनिया के दिलचस्प तरीन लोग हैं। हम मन, हैसियत, कौम, कामयाबी और तरक्की का दुश्मन हैं। हम में से जो शख्स काम करने की गलती करता है, हम इसे इबरत का निशान बना देते हैं। जो हम में से कामयाब हो जाता है, इसे सूली पर लटका दिया जाता है। हम में से जो शख्स खुद तरक्की की सीढ़ी पर कदम रखता है या हम में से जो शख्स तरक्की की शाहराह पर ले आता है, इसे सड़कों पर घसीटना शुरू कर देते हैं। इसे बदतरीन मिसाल बना दिया जाता है। हम अगर औरतों को घरों में देखना चाहते हैं, हम अगर बच्चों को पोलियो की वैक्सीन नहीं पिलाना चाहते, हम अगर गैर सरकारी लश्कर बनना चाहते हैं, मगर हमें सड़कें, पुल, अंडरपासिस, मेट्रोस और ऑरेंज लाइन ट्रेनें, LNG, पानी, बिजली नहीं चाहिए। हम अगर मुल्क में मल्टीनेशनल कंपनियों को नहीं देखना चाहते और हमें अगर तरक्की नहीं चाहिए, तो हम एक ही बार ये फैसला कर लें कि हम अगर एहतसाब के नाम पर पूरा मुल्क बंद करना चाहते हैं, तो हम एक ही बार सारे इंतज़ामी इख्तियारात नैब को दे दें, ताकि ये रोज़ रोज़ की बजाय बक बक ख़त्म हो जाए, जान छूट जाए और हम मेंढक बनकर अपने अपने कुएं में खुशी खुशी ज़िंदगी गुजारना शुरू कर दें। हम रोज़ रोज़ जीना और रोज़ रोज़ मरना बंद कर दें। हम सब असद उमर हो जाएं या फिर मोहम्मद फयाज और मोहम्मद अशरफ हो जाएं। हम कुछ तो हों, ये आधे तीतर और आधे बटेर का खेल तो बंद हो। हम आखिर कब तक मोहम्मद फयाज जैसे लोगों को जूते मारते और पूरी कौम असद उमर जैसे पायलटों के हवाले करते रहेंगे। ज़िल्लत का ये सिलसिला कभी ना कभी और कहीं ना कहीं ख़त्म तो होना चाहिए। हमें अब कहीं ना कहीं तो ठहर जाना चाहिए। हम आखिर कब तक रेत में मछलियाँ तलाश करते रहेंगे। उम्मीद है दोस्तों आज की हमारी ये मालूमाती वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आप इस बारे में कुछ राय देना चाहते हैं तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से आगाह कीजिए। अब तक के लिए फैमिली टीवी में मोहम्मद अहमद को इजाज़त दीजिए। आपसे मुलाकात होगी एक दिलचस्प और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।